नमस्कार दोस्तों खांसी जुखाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। खांसी एक बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन या ठंड के कारण भी हो सकती है। हमारे किचन में कई ऐसे घरेलू नुस्खे होते हैं जिनमें खांसी जुखाम सर्दी जैसी छोटी मोटी बीमारियां फुर हो जाती हैं। जिनमें हैं टिप नंबर 1, 1-2 अदरक के छोटे टुकड़े, 2 काली मिर्च, 4 लौंग और 5-7 तुलसी की ताज़ी पत्तियां पीस कर 1 गिलास पानी में उबालें। जब यह उबल कर आधा गिलास रह जाए तब इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर पिएं। 2-3 घंटे में ही सर्दी खांसी व जुखाम से राहत मिल जाएगी। टिप नंबर 2, अदरक के छोटे छोटे टुकड़ों को देसी घी में भूनकर दिन में 3-4 बार खाएं। इससे तुरंत आराम मिलेगा और सर्दी जुखाम से राहत मिलेगी। टिप नंबर 3, लहसुन को घी में भून लें और गरम गरम ही खा लें। यह स्वाद में खराब हो सकता है लेकिन स्वास्थ्य के लिए एकदम शानदार है। टिप नंबर 4, जुखाम में तुलसी अमृत के समान फल देती है। खांसी और जुखाम होने पर 5-7 पत्तियों को पीसकर पानी में डालकर काढ़ा बना लें और इस काढ़े को पिएं, जिससे आपको तुरंत आराम मिलेगा। दोस्तों, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।